हेलो दोस्तों, आज आपको बताने जा रहा हूँ ये जो सैमसंग के फ़ोन होते हैं या कोई भी छोटा फ़ोन होता है, उसमें हम देखते हैं अक्सर एक प्रॉब्लम आ जाती है जिससे उसमें बीप का साउंड बजना शुरू हो जाता है, जो हर एक 5 मिनट, 2 मिनट या उसके टाइमिंग के हिसाब से बीप का साउंड बजता है। तो उसे बंद कैसे किया जाए, इस बारे में हम आज जानेंगे। तो वीडियो में आगे रहो और वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए शुरू करते हैं। ये फ़ोन है, सैमसंग का है। इसे हम अनलॉक कर लेंगे और इसमें एक जो सेटिंग होती है, उस सेटिंग में हम ये सेटिंग के बाजू में एप्लीकेशन का एक ऐप होता है, उस एप्लीकेशन में हम जाएंगे। देखिए ये जो है एप्लीकेशन, इसको ओके करेंगे और ये टॉर्च के बाजू में वोडाफोन आइडिया लिखा है। आपका जैसा सिम होगा उसके हिसाब से आपको नेटवर्क बताया जाएगा। उसके बाद में हम इसमें जाएंगे। इसमें जाने के बाद ये जो ऊपर ही फ्लैश का ऑप्शन है, इस फ्लैश का ऑप्शन पे हम ओके करेंगे। ये ओके होगा। यहाँ पे लिखा है एक्टिवेशन, सर्विस इन्फो, माय टॉपिक्स और ऑडियो अलर्ट। तो हमें तो अभी एक्टिवेशन उसका मतलब बीप बंद करना है, उसके लिए हम एक्टिवेशन में जाएंगे। एक्टिवेशन में आने के बाद यहाँ लिखा है एक एक्टिवेट है और डीएक्टिवेट है और शो मैसेजेस है। तो हमें तो बीप का साउंड बंद करना है, इसके लिए हम डीएक्टिवेट में जाएंगे और इसे ओके करेंगे। ओके करते ही यहाँ पे प्रेस ओके कंटिन्यू द डीएक्टिवेशन प्रोसेस। इसे ओके करते ही आपके सामने एक मैसेज आएगा, ये हम इसे बंद कर देते हैं। ये थोड़ा वेट लेना, वैसे ही मैसेज आएगा ये डीएक्टिवेट हो चुका है, इसे ओके। ये हमारे बीप का साउंड बंद हो चुका है। उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।